Sri Guru Sri Sri So i'm going to tell you स्वागत है बच्चों बड़े स्वागत है अमित शाह जी का स्वागत है स्वागत है जी स्वागत है अमित शाह माता भारत माता जी जय राम, जय स् पारवासी वासे बारी की जैस नीरा। जैस नीरा। ఇదే నేనుకపోయినా ఆ నేను వాస్తవ ధరించుకోరు ఈరోజు ఇక్కడ వచ్చిన హైదరాబాద్ లోక్సభ పార్లమెంట్ అన్నదమ్ములకి అక్క జిల్లులకి అందరికీ మా వందనాలు ప్రభుత్వ మహంతాలి శక్తితో ఈసారి హైదరాబాద్లో కమలం పువ్వుని వికసించే పెద్ద చేస్తాము జై బిజెపి జై బిజెపి ఇలాంటి చిన్న పిల్లల కోసము ఈ తరం కోసం గెలవాలి మనమిది నలభై ఏళ్ల నుంచి అత్యాచారాలు జరుగుతున్నాయి ఇక్కడ ఈసారి ఊరుకోకూడదు ఈసారి మనము తర్వాత పెట్టుకోకూడదు మనలోని ప్రతి ఆవేశము ఒక గోడు కింద మారాలి ఇప్పుడు మన మంత్రి మాట్లాడతారు हैदराबाद मत्स्य क्षेत्र के भाइयों बहनों मेरे पास पांच मिनट ही है मैं चार ही सवाल करूंगा आपकी बार मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाना है क्या ४०० पार कराना है क्या ४०० पार तो कराना है मगर 400 में से एक कमल इस बार हैदराबाद से भी देखा। है भाई और बहनों चालीस साल से हैदराबाद को प्रतिनिधित्व नहीं मिला है चालीस साल से रजाकार के प्रतिनिधि वहां जाकर बैठे हैं इस बार मौका है बहन माधवी लता को प्रचंड बहुमत से चुनकर भेजे और हैदराबाद को सात हथ में रजाकारों से मुक्ति दिलाने का काम कही भाई और बहनों मैं कर जाता हूं किसी को डर रखने की जरूरत नहीं है किसी की हिम्मत नहीं है हैदराबाद है के एक भी व्यक्ति को हाथ लगाने, इस बार मुक्त मन से मतदान करिए चाहे हिंदू हो या मुसलमान हर एक मतदाता कमल के निशान पर बटन दबाए और हैदराबाद को मेन स्ट्रीम से जोड़ने का काम करे आप करेंगे माधवी बेन को प्रचंड बहुमत से जिताओ मोदी जी के हाथ मजबूत करेंगे तो मेरे साथ बोलिए जय श्री राम भारत माता की भारत माता की आप सभी लोगों ने पूरे रोड शो में बहन माधवी का किशन जी का मेरा स्वागत सम्मान किया इसलिए मैं हृदय से आपका धन्यवाद करता हूँ नमस्कार भारत माता की जय